हेलो गाइस, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हनी टच कफ सिरप का। आज की वीडियो में जानेंगे हनी टच के क्या क्या है फायदे, इसके क्या है नुकसान, इसकी खुराक, सावधान, इसके उपयोग। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं डाबर हनी टच सिरप क्या है। हनी टच सिरप एक आयुर्वेदिक फार्मूला है जिसे विशेषकर कफ, सर्दी, खांसी और गले की जलन से निजात पाने के लिए उपयोग किया जाता है। हनी टच सिरप एक मशहूर क्लिनिकल टेस्टेड दवा है जो बच्चों में उतनी सुरक्षित देने की बड़े व्यक्तियों में। यह डाबर द्वारा एक बनाई गई कंपनी के द्वारा बनाया जाता है जो बढ़िया रिजल्ट देने में कामयाब है। हनी टच सिर्फ कुछ अन्य लक्षणों जैसे दमा, बुखार, कब्ज इत्यादि बलगम गठिया के लिए भी फायदेमंद साबित हो चुकी है। दौरे, गर्भाशय कैंसर या अति संवेदनशीलता के मामलों में से पूरी तरह परहेज किया जाना चाहिए। तो देखते हैं कि डाबर हनी टच के अंदर क्या क्या साल्ट के द्वारा इसे बनाया गया है। तो सबसे पहले मुलेठी, तुलसी, सुंठी, शहद, कंटकारी, पिपली, अदरक, पुदीना, कपूर, कचरी, वकास और तालिस पत्तर। ठीक है, तो देख लेते हैं क्या क्या काम करती है। सबसे पहले मुलेठी का जान लेते हैं। मुलेठी का इस्तेमाल गले में दर्द और जलन से छुटकारा पाने के लिए किया जाता है। मुलेठी चोट या संक्रमण के कारण होने वाली सूजन को कम करने में बहुत ही बढ़िया कारीगर है। तुलसी में एंटी टिश्यू गुण होते हैं जो कफ रिफ्लेक्स चाप को बाधित कर खांसी को दबाने का कार्य करती है। यह कफ या बलगम को पतला कर सांस लेने की दिक्कत को दूर करने में हमारी मदद करती है। सुंठी कफ रिलीफ का कार्य करती है, जैसे कफ को उत्सर्जित कर गले खराश को दूर करती है। यह गले में होने वाली खराश को दूर कर देती है। शहद को इस दवा में फ्लेविंग एजेंट के रूप में इस्तेमाल किया ताकि इस दवा के स्वाद में खारिज ना लगे। डाबर हनी टच का इसके द्वारा अलग कुछ ऑप्शन में दी जाती है, जैसे कफ, सर्दी, जुकाम, गले में दर्द, सूजन, गले खराश, इस तरह खांसी में भी इसका उपयोग किया जाता है। तो इससे कुछ साइड इफेक्ट नॉर्मल से होते हैं, ज़्यादा इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। तो दोस्तों आशा है आपको हमारी इस वीडियो से कुछ ना कुछ नॉलेज मिली होगी। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू दोस्तों।